एक सिंपल सी खांसी इंसान को बहुत परेशान कर देती है, लेकिन इसके पीछे एक बड़ी बीमारी छुपी हो सकती है। क्या आप जानते हैं कि आपकी खांसी कुछ आपको वार्न करना चाह रही है? क्या आप इससे जल्दी छुटकारा पाना चाहते हैं? तो चलिए जानते हैं कुछ ऐसे तरीके जो आपकी खांसी को जल्दी ठीक कर देगी। सबसे पहला, हल्दी वाला दूध। 1 गिलास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी रात को सोने से पहले पिए। दूसरा, जिंजर एंड हनी। अदरक का रस और शहद मिक्स करिए, दिन में 2-3 बार लीजिए। तीसरा, तुलसी चाय। 3 से 4 तुलसी के पत्ते पानी में उबालिए, ठंडा शहद डालिए और गर्मा गर्म पीजिए। तो दोस्तों, आप इस तरीके को आजमा सकते हैं, लेकिन डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करिएगा। ऐसे ही टिप्स के लिए हमें फॉलो जरूर करें।